अस्सलाम वालेकुम, वेलकम बैक टू अवर चैनल दिस घर सिस्टर्स। आज मैं इतने टाइम के बाद हाजिर हूँ एक व्लॉग के साथ, जो कि हम गए थे दिरान में। हमारी बोनफायर पार्टी थी हमारे स्टाफ की। सो लेट्स गेट स्टार्टेड। सबसे पहले तो मैं अपनी ड्रेस डिटेल्स दूँ। ये थी मेरी ऑर्गेन्जा की ड्रेस, टेल फ्रॉक थी। इस पर मैंने ये इयररिंग्स कैरी किए थे और जो है वो बहुत ज़्यादा प्यारी और पार्टी वेयर ड्रेस थी, तो मैंने यही पहनी थी। इस पर ये लेस ऑल ओवर लगवाई थी मैंने। इसके साथ मैंने वेलवेट पैंट्स कैरी की क्योंकि सर्दी बहुत ज़्यादा थी, और इसके नीचे मैंने हाई नेक पहनी और जो है मैंने बूट्स पहने एंड मैं रेडी हो गई। अच्छा, इस पे ब्लैक लाइनिंग थी और जो है मेरी ड्रेस थी उस पे रेड लाइनिंग थी, तो जो है वो मैं पहले पहन चुकी थी। तो मैंने कहा कि वैसे मेरी और मेरी बहन की सेम है, तो हमने ड्रेस एक्सचेंज किया। महंगा सबसे ज़्यादा मुझे पड़ा क्योंकि मैंने हाफ़ भाई और हाफ़ बहन का बिल पे किया था, मतलब हाफ़ उनका भी किया था और फिर अपना भी किया, क्योंकि मुझे ऐसे परमिशन नहीं मिल रही थी। तो अबू ने कहा कि तुम जाओगी तो इनके साथ जाओगी, इसलिए दे सेड कि तुम हमें अपने मतलब के लिए लेकर आई हो, इसलिए हमारा आधा आधा बिल तो तुम पे ही कर सकती हो। तो मैंने कहा चलो ठीक है। अब यहाँ पे भी मैं लड़ने को तैयार। टीचिंग स्टार्ट करने के बाद तो मेरा गला हर वक्त ही ख़राब रहता है, इतना चिल्ला चिल्ला के मैं थक जाती हूँ। नहीं, ब्लॉगिंग शुरू थी सब्सक्राइबर चैनल। सर्दी बहुत ज़्यादा थी और हमने एक्सप्लोर कम किया था क्योंकि हम बहुत ज़्यादा लेट आए थे, क्योंकि हमें परमिशन नहीं मिल रही थी। इतना दूर भी था तो हमें आधा घंटा तो फिर इसको ढूंढने में लगा था। अभी मैं तुमसे मिला, छुआ जख्म को में। एक बार मैं करूंगी, मेरी वीडियो अच्छी सी इतना शौक है झूले झूलने का। हमारे स्कूल में नहीं, अब हमारे स्कूल में आए वो होगा ना हमारे स्कूल में नाम की स्लाइड चार बार संभालो मुझको ओ मेरे यारो, संभलना मुश्किल हो गया। गुड मुझको ओ मेरे यारो, संभलना मुश्किल कर लूँ मैं क्या अपना हाथ। आंखें तुम्हारी जिन्हें तुम शाखसी कहते हो। हमारा तो प्रॉपर बोनफायर पार्टी का सीन जो है वो फर्स्ट टाइम था, मतलब इससे पहले मैंने एक्सपीरियंस नहीं किया लाइक इस तरह फुल माहौल के साथ। आप मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं कि कौन कौन विंटर्स में बोनफायर पार्टीज़ करता है। इस सिंगर का नाम तो मैं भूल ही गई, लेकिन चलो खैर है, आप देख लें जो भी है, फिर मुझे कमेंट सेक्शन में बताएं कि आपको कैसा लगा। मैं सब बैठ जाओ सब लोग, बना लिया। डिनर में हमने 3 चिकन हांडी, 3 चिकन कढ़ाई और जो है 3 बारबेक्यू प्लेटर एंड 3 फ्राइड राइस मंगवाए। बिल हमारा अराउंड 45,000 था, जो कि बहुत ज़्यादा महंगा था। पर्सन्स हम थे 25। 2000 हो रहे हैं और बच्चों के एक पर बच्चा। हैप्पी बर्थडे टू यू, हैप्पी बर्थडे टू। उसके बाद हमारी दोस्त ने 3 मिल्क केक बनाया, जो कि बहुत ज़्यादा टेस्टी था, हमारे एक्सपेक्टेशन से भी ज़्यादा। लेकिन दिरान बहुत ज़्यादा महंगा था, इसलिए मैं किसी को भी रिकमेंड नहीं करूँगी, क्योंकि जो है इसका टेस्ट ज़्यादा अच्छा हो तो बंदा रिकमेंड भी करे, लेकिन टेस्ट भी इसका जो है वो खाने का ओके था। ये फजूल में इतना ज़्यादा महंगा था। इसकी कॉफ़ी थी अराउंड 600 की, जो कि बहुत ज़्यादा महंगी थी। एनीवेज़ मैं किसी को भी रिकमेंड नहीं करूँगी। साथी देकर पल दो पल का
चल रही थी धड़कन, जब से मिले तुम हमें आंचल से थे बंधे, दिल उड़ रहा है। सुनो ना दो जहानों के सितारे, कुछ भी नहीं है आगे तुम्हारे, आज से दिल है मेरे ताज तुम्हारा, ताज तुम्हारा। सुनो ना संग और ये दिरान था भी बहुत ज़्यादा अंदर, लाइक सुनसान जगह पे स्नैचिंग वगैरह का भी हमें डर। इधर हमारा उधर हम रात के 11 बज चुके थे, सब वापस जा रहे थे घर, तो हमने सोचा कि हम भी चले जाएं क्योंकि इससे ज़्यादा लेट हम नहीं कर सकते थे, सुनसान जगह थी। तो इसलिए खैर, आई होप यू एंजॉयड आवर व्लॉग। अब हम मिलेंगे अपनी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।